बच्चों रुको रुको, आज मैं इस कोल्ड ड्रिंक से बना दूंगा बर्फी आइसक्रीम, जिसे खाकर आप बिल्कुल बर्फ की तरह ठंडे हो जाओगे। क्या अंकल सच में आप इस कोल्ड ड्रिंक से बर्फी आइसक्रीम बना दोगे? तो फिर आज आपका ये वीडियो भी वायरल हो जाएगा। क्या बच्चों सच में मेरा ये वीडियो वायरल होगा? तो फिर आज मैं तुम सभी को बिल्कुल ही फ्री में कोल्ड ड्रिंक बर्फी आइसक्रीम खिलाऊंगा। क्या अंकल सच में आप हमें बिल्कुल ही फ्री में कोल्ड ड्रिंक बर्फी आइसक्रीम खिलाओगे? तो फिर आज इस वीडियो में पूरे 2 लाख लोग लाइक करेंगे। बच्चों लो, तुम्हारा कोल्ड ड्रिंक बर्फी आइसक्रीम बनकर तैयार हो गया, अब तुम इसे खा सकते हो। दोस्तों इस प्यारे अंकल के लिए एक लाइक जरूर कर देना और कमेंट में अपना फोन का चार्ज बता देना।